we will study chapter 10. For chapter 10 is the Garden of Stonehenge. Every afternoon, as they coming from school, the children used to go and play in the giant garden. हर दोपहर को जब बच्चे स्कूल से वापस आ जाते थे अपने घर, तब वे रोजाना जियंट गार्डन में मतलब जाते थे खेलने के लिए. इट वॉज अ लार्ज लवली गार्डन विथ सो ग्रीन ग्रास. बड़ा काफ़ी सुंदर गार्डन था हरी भरी ग्रास के साथ. Here and there over the grass grew beautiful flowers like stars, and there were 12 peaches trees over the grass that in the springtime broke out in delicate blossoms of pink and pearl, and in the autumn bore rich fruits. और इधर उधर ग्रास पर सुंदर सुंदर फ्रूट्स वगैरह भी आए हुए थे बिल्कुल स्टार्स की तरह. और 12 पीचेस ट्रीज भी थे उस ग्रासेस के ओवर के अलावा. स्प्रिंग टाइम में वे जब टूटते थे डेलिकेट ब्लॉसम्स के साथ पिंक कलर के पेल और में वो रिच फ्रूट से भर जाते थे. The birds sat on the trees and sang so sweetly that children used to stop their games in order to listen to them. जो चिड़िया होती थी वो पेड़ों पर बैठती थी और काफ़ी मधुर गीत वगैरह गाती थी. जो बच्चे होते थे वो अपना गेम को रोक करके उसको सुनने लग जाते थे. हाउ हैप्पी वी आर हियर दे क्राई टू ईच अदर. एक दूसरे को चिल्लाकर बोलते थे कि हम कितने अच्छे हैं, हम कितने खुश हैं. वन डे द जियंट केम बैक. एक दिन जो जियंट था वापस आ जाता है. ही हैड बीन टू विजिट हिज फ्रेंड द कॉर्निश और had stayed with him for 7 years. और वो अपने फ्रेंड के विजिट करने गया हुआ शॉर्बे के पास. वहाँ पर उसके साथ 7 साल रहता है, स्टे करता है. 7 years were over. He had said all that he had to say and he determined to return to his own castle. और 7 साल बाद उसने उससे कहा कि अब उसे अपने कैसल में जाना चाहिए. When he arrived, he saw the children playing in the garden. जब वो आया तो उसने देखा उसके गार्डन में बच्चे खेल रहे हैं. What are you doing here? He cried in a very voice and the children ran away. वो काफ़ी गुस्से भरी आवाज़ में पूछता है कि तुम सब यहाँ पर क्या कर रहे हो. और वे बच्चे उस आवाज़ को सुन करके भाग जाते हैं. My own garden is my own garden. जेंट ने बोला कि मेरा गार्डन मेरा खुद का गार्डन है. Anyone can understand that and I will allow nobody to play in it but myself. वो बोलता है मैं किसी को भी अनुमति नहीं देता हूँ इस गार्डन में आकर खेलने की सिवाय अपने. तो ही built high wall all around it and put up a notice board. तो उसने चारों तरफ उस गार्डन में बड़ी बड़ी दीवारें बनवा दी और उसने उस पर एक नोटिस बोर्ड भी लगा दिया. फिर पार्टनर विल बी प्रोसिक्यूटेड. जो भी मतलब अंदर आने की कोशिश करेगा उसे मुकदमा चलाया जाएगा. ही वॉज अ वेरी सेल्फिश जेंट. वो काफ़ी सेल्फिश जेंट था. द पुअर चिल्ड्रन हैड नाउ नोवेयर टू प्ले. बच्चों के पास कोई जगह नहीं थी खेलने के लिए. दे ट्राई टू प्ले ऑन द रोड. The road was very dusty and full of hard stones and they did not like it. वो रोड पर खेलने की कोशिश करते थे लेकिन रोड पूरी डस्टी से भरी हुई थी, पूरी हार्ड स्टोन से भरी हुई थी, तो उन्हें वहाँ पर खेलना नहीं लगा. They used to wander around the high wall when their lessons were over and talk about the beautiful garden inside. वो एक कोशिश करते थे उस ऊंची ऊंची दीवार को कूद करके उसके अंदर आकर खेलने की. जब उनके स्कूल वगैरह से आ जाते थे उनके लेसन वगैरह कंप्लीट हो जाते थे. हाउ हैप्पी वी वर देयर दे सेड टू ईच अदर. वे एक दूसरे से कहते हैं कि हम यहाँ पर कितने खुश हैं खेल करके. एंड द स्प्रिंग केम एंड ऑल ओवर द कंट्री देयर वर ब्लॉसम्स एंड लिटिल बर्ड्स. उसके बाद स्प्रिंग जो है वो आ जाता है, स्प्रिंग का मौसम आ जाता है और फिर पूरी कंट्री में आता है और बर्ड्स छोटी छोटी बर्ड्स वगैरह खेलने लगती हैं, फ्लावर्स वगैरह खिलने लगते हैं, ब्लॉसम्स हो जाते हैं. ओनली इन द गार्डन ऑफ द सेल्फिश जिएंट इट वाज स्टिल विंटर. लेकिन सिर्फ जिएंट सेल्फिश जिएंट के गार्डन में अब तक भी सर्दी ही थी, विंटर ही थी. द बर्ड्स डिड नॉट केयर टू सिंग इन इट. देयर वर नो चिल्ड्रन एंड द ट्रीज फॉरगॉट टू ब्लॉसम्स. जो बर्ड्स थे वो गाना गाना उन्होंने बंद कर दिया था और कोई भी बच्चा वहाँ पर खेलने नहीं आता. जो ट्रीज थे वे भी खेलना भूल गए थे. Once a beautiful flower put its from the grass, but when it saw the notice board, it was for the children that is into the ground again and went to sleep. लेकिन सुंदर से जो फ्लावर्स थे उन्होंने अपना दोबारा से झाँक करके अपने हेड ग्रास में ढक लिया था और उन्होंने एक नोटिस बोर्ड को देखा कि वहाँ पर लिखे बच्चों के लिए वहाँ पर. तो उसलिए वो दोबारा से वो ग्राउंड में नीचे दब गए, हमेशा के लिए सो गई. द ओनली पीपल हु प्लीज्ड वर द स्नो एंड द फ्रोस्ट. जो सिर्फ लोग थे वहाँ पर गार्डन में खेलने के लिए वो सिर्फ स्नो और फ्रॉस्ट ही थे. स्प्रिंग हैज फॉरगॉटन हिज गार्डन. दे क्राइड वी विल लीव हियर ऑल द ईयर राउंड. वे स्प्रिंग जो स्नो और फ्रॉस्ट थे वो बोलते हैं कि स्प्रिंग सीजन मतलब नहीं आएगा, भूल गया इस गार्डन को. वो चिल्लाकर बोलते हैं कि अब हम हर साल हमेशा के यहीं पर ही रहेंगे. द स्नो कवर्ड अप द ग्रास विद हर
द फ्रोस्ट पेंटेड ऑल द ट्री सिल्वर। स्नो की वजह से जो ग्रासेस वगैरह थे वो कवर्ड हो गई थी ग्रेट वाइट क्लैक से, और जो फ्रोस्ट था उसने ट्रीज को सिल्वर पेंटेड कर दिया था। देन दे इनवाइट द नॉर्थ वाइंड टू स्टे विद देम एंड ही केम। उसके बाद उन्होंने नॉर्थ वाइंड को इनवाइट किया कि वो आए उनके साथ रहे, और फिर वो आ भी। He was wrapped in furs and he roared all day about the garden, blew the chimney pots down। और वे उन्होंने रैप किया फर्स में, वे पूरे दिन रोड करते रहते थे और उन्होंने गार्डन को पूरी तरीके से बर्फ से ढक लिया था। चिमनी स्पॉट पर बैठ करके वो नीचे गिरते रहते थे। इसका डिलाइटफुल स्पोर्ट ही सेंट, वो बोलता कितना डिलाइटफुल, कितना अच्छा स्पोर्ट है। वी मस्ट आस्क द हिल विजिट। हिल से भी बोला है कि वो भी यहाँ पर आए। तो द हिल केम, तो हिल भी आ गई। Every day for 3 hours he rattled on the roof of the castle till he broke most of the slates, and then he ran round and round the garden as so। वो रोजाना 3 घंटे तक रूफ पर बैठते थे उस क्रिस्टल पर, और वो वहाँ से स्लेट्स को तोड़ते रहते थे, ब्लॉक करते रहते थे। उसके बाद वो गार्डन में तेजी से इधर उधर घूमते रहते थे। आई कैन नॉट अंडरस्टैंड वाई दिस थिंग इज सो लेट इन कमिंग Alphician as he sat at the window and looked out at his cold, white garden. He hoped there will be a change in the weather। जो सेल्फिश जेंट है वो बोलता है खुद से विंडो के सामने बैठ करके बाहर की तरफ देख करके उन कोल्ड वाइट गार्डन को, कि अब तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि जो स्प्रिंग सीजन है वो अब तक है क्यों नहीं, इतने लेट क्यों हो गया है। मुझे लगता है कि वेदर में कुछ चेंज हुआ होगा। बट द स्प्रिंग नेवर केम नॉट द समर। लेकिन ना तो कभी स्प्रिंग आया और ना ही समर। The autumn gave golden fruits to every garden, but to the Jain garden it gave none। ऑटम सीजन में गोल्डन फ्रूट्स वगैरह आए ये गार्डन में, सिवाय जैन गार्डन को छोड़ करके उसमें एक भी फ्रूट नहीं था। He is too selfish, it said। So it was always winter there, and the north wind and the hail and the frost and the snow danced about through the trees। वो काफ़ी सेल्फिश था, उसने कहा। तो वो हमेशा विंटर ही उस गार्डन में रही, नॉर्थ वाइंड भी रही, हेल फ्रोस्ट स्नो वगैरह सभी साथ मिलकर उस गार्डन में ही रहे, ट्रीज के थ्रू डांस वगैरह किया। वन मॉर्निंग द जैन वाज लाइंग अवेक इन बेड एंड ही हर्ड सम लवली म्यूजिक। एक सुबह जो जैन तब अपने बेड पर लेटा हुआ था, जब उसकी आंखें खुली तो उसने एक लवली म्यूजिक की आवाज़ें सुनी। इट साउंडेड सो स्वीट टू हिज ईयर्स दैट ही थॉट इट मस्ट बी द किंग्स म्यूजिशियन पासिंग बाय। उसने उस साउंड को ध्यान से सुना, वो काफ़ी अच्छी साउंड थी जो उसके कानों को भी काफ़ी अच्छी लगी। उसने सोचा कि किंग्स का कोई म्यूजिशियन होगा जो वहाँ से गुजर कर जा रहा होगा। इट वॉज रियली ओनली a little linnet hanging outside his window, but it was so long since he had heard a bird sing in his garden that it seemed to him to be the most beautiful music in the world। उसने सच में वो लिटिल लिनेट की आवाज़ें सुनाई दे रही थी बाहर विंडो से। उसने देखा तो काफ़ी दूरी पर उसको एक बर्ड के चहचहाने की आवाज़ भी आ रही थी गार्डन के अंदर से। तब उसने देखा कि मोस्ट ब्यूटीफुल म्यूजिक जो है उस पूरे संसार का, उसको काफ़ी अच्छा लगा। वो बोलता है कि जो म्यूजिक है ये काफ़ी ब्यूटीफुल है इस पूरे संसार के अंदर। Then the hill stopped dancing over his head, and the north wind ceased roaring, and a delicious perfume came to him through the open window। तभी जो हिल है वो स्टॉप हो जाती है डांस करना, और जो नॉर्थ वाइंड होती है वो भी चीज करना, रोलिंग करना कर बंद हो जाती है। जो डिलीशियस परफ्यूम की स्मेल होती है वो ओपन केसमेंट के थ्रू अंदर आने लगती है। आई बिलीव दिस स्प्रिंग हैज कम एट लास्ट said the giant, and he jumped out of looked out। उसको विश्वास हुआ सेल्फिश जेंट को कि शायद अब लास्ट में स्प्रिंग जो है वो आ गया है, स्प्रिंग सीजन आ गया है। वो अपने बैट से जंप करता है, कूदता है, तरफ देखता है। व्हाट डिड ही सी, वो क्या देखता है। ही सॉ अ मोस्ट वंडरफुल साइट, वो काफ़ी वंडरफुल साइट को देखता है। थ्रू अ लिटिल हॉल इन द वॉल द चिल्ड्रन हैड in, and they were sitting in the branches of the trees। In every tree that he could see there was a little child, and the trees were so glad to have them back again that they had covered themselves with blossoms and were lying there gently above the children's head। छोटे छोटे होल्स में जब वो देखता है कि वॉल में, दीवार में छोटे छोटे होल्स हो रखे हैं और बच्चे अंदर आ गए उनके अंदर खेलने के लिए, पेड़ों के ब्रांचेस वगैरह पर बैठे हुए हैं। सभी ट्री में हर एक वो देखता है कि छोटे छोटे बच्चे वहाँ पर बैठे हुए हैं और खेल रहे हैं। पेड़ भी काफ़ी खुश हैं कि बच्चे दोबारा से उस गार्डन में आ गए खेलने के लिए, और जो गार्डन था वो पूरा फूलों से खिल उठता है, भर जाता है। दी बर्ड्स वर फ्लाइंग अबाउट विद द फ्लावर्स वर लुकिंग अप थ्रू द ग्रीन ग्रास। जो बर्ड्स होती हैं वो देती हैं ट्वीटिंग करना, लाइट के, और जो फ्लावर्स होते हैं वो देखने में बिल्कुल खिले हुए लगते हैं। जो ग्लास होती हैं वो भी हंस रही होती हैं। वॉज अ लवली सीन ओनली इन कॉर्नर, इट वॉज स्टिल विंटर।
वो देखने में काफ़ी लवली सीन था, लेकिन अभी भी उस गार्डन के एक कॉर्नर में विंटर ही था। इट वाज़ द गार्डन इन इट वाज़ स्टैंडिंग अ लिटिल बॉय। वो काफ़ी दूरी वाला था और वहाँ पर उस गार्डन के कोने के पास एक छोटा-सा लड़का नीचे हुआ था। He was so small that he could not reach up to the branches of the tree and he was small wandering all around it in between. वो लड़का इतना छोटा था कि वो पेड़ के ब्रांचेस पहुंच ही नहीं पा रहा। The poor tree was still quite covered with frost and snow and the north winds was blowing and roaring above it. वो जो पेड़ था वो पूरा अभी तक भी फ्रॉस्ट और स्नो से ढका हुआ था, नॉर्थ वाइंड से ढका हुआ था, क्योंकि वो बच्चा उस वहाँ पर पहुँच नहीं पा रहा था। वो खुश नहीं था। Climb up, little boy, said the tree, and it bent its branches down so as it could, but the boy was too tiny. वो उस छोटे से बच्चे से बोलता है पेड़ की चढ़ जाओ बच्चे, वो जितना हो सकता था वो अपनी ब्रांचेस को, अपनी शाखा को नीचे कर लेता है, लेकिन बॉय इतना छोटा था, इतना स्मॉल था कि वो उस पर नहीं चढ़ पाया। एंड द जेंट्स हार्ट मेल्टेड एज ही लुक्ड आउट। तभी जेंट का जो हर्ट है वो पिघल जाता है, तब वो उसको दिखता है। हाउ सेल्फिश आई हैव बीन, बोलता है कि मैं कितना ही सेड, वो कहता है नाउ आई नो व्हाई दिस स्प्रिंग वुड नॉट कम हियर। वो बोलता है कि अब मुझे पता चला कि जो स्प्रिंग सीजन था वो मेरे गार्डन में अब तक क्यों नहीं आया था। आई विल पुट दैट पुअर लिटिल बॉय ऑफ द ट्री एंड देन आई विल नॉक डाउन द फोर माय गार्डन शैल बी द चिल्ड्रंस प्लेग्राउंड फॉरएवर एंड एवर। तभी मैंने इस बेचारे छोटे से बच्चे को उठाया और ट्री के टॉप पर बिठाया, और तभी जो गार्डन की बॉल्स मैंने बनवाई थी उनको मैंने तोड़ दिया और बच्चों को हमेशा के लिए अंदर खेलने आने के लिए कह दिया। He was really very sorry for what he had done. वो सच में माफ़ी मांगने था कि जो उसने करा वो सब गलत था। So he crept downstairs and opened the front door quite softly and went out into the garden. तब वो धीरे से जाता है और फ्रंट डोर खोल देता है गार्डन का। तभी जो बच्चे होते हैं वहाँ से भाग जाते हैं। But when the children saw him, they were so frightened that they all ran away and the garden became winter again. जो बच्चे होते हैं वो सेल्फिश जेंट को देख लेते हैं, वो उससे काफ़ी डर जाते हैं और उसको देखकर वहाँ से भाग जाते हैं। तभी गार्डन में दोबारा से विंटर आ जाती है। Only the little boy did not run, for his eyes were so full of tears that he did not see the giant coming. सिर्फ वो छोटा सा बच्चा ही वहाँ पर रहा, वो वहाँ पर से नहीं भागा क्योंकि उसकी जो आंखें थी वो पूरी आंसुओं से भर गई थी और उसको वो सेल्फिश जेंट जो था वो आता हुआ नहीं दिखा। The giant stole up behind him and took him gently in his hand and put him up to the tree. वो जेंट जो है वो आता है धीरे से और उस बच्चे को उठाता है, ट्री के टॉप पर रख देता है। The tree broke at once into blossoms, and the birds came and sang on, and little boy stretched out two arms and flung them around the giant's neck and तभी वो जो ब्लॉसम्स होते हैं, पेड़ पेड़ होते हैं, दोबारा से खिलने लगते हैं, बर्ड्स वगैरह गाने लगती हैं, चहचहाने लगती हैं। और छोटा सा बच्चा होता है वो अपने दोनों आर्म्स को स्ट्रेच करते हुए उस जेंट की नेक को राउंड कर लेता है, पकड़ लेता है और किस करता है। एंड द अदर चिल्ड्रन व्हेन दे सॉ दैट द जेंट वाज नॉट बिग एनी लॉन्गर केम रनिंग बैक एंड विद देम केम द स्प्रिंग। और जब दूसरे बच्चे देखते हैं जेंट को कि वो अब गुस्से में नहीं है, अब इतना नहीं रहा है, तब वे बच्चे दोबारा से भाग कर आते हैं उस गार्डन में खेलने के लिए और फिर से उस गार्डन में स्प्रिंग सीजन आ जाता है। इज योर गार्डन नाउ लिटिल चिल्ड्रन, सेड द जेंट। जो जेंट बोलता है लिटिल चिल्ड्रन अब ये गार्डन तुम्हारा ही है। एंड ही टुक अ ग्रेट एक्स एंड नॉक डाउन द वॉल। और फिर उसके बाद वह कुल्हाड़ी से लेता है और उस दीवार को तोड़ देता है। एंड व्हेन द पीपल वर गोइंग टू मार्केट दे फाउंड द जेंट प्लेइंग विद द चिल्ड्रन इन द मोस्ट ब्यूटीफुल दे हैड एवर सीन। और जो लोग वहाँ मार्केट की तरफ जा रहे होते हैं 12 बजे के आसपास हैं, तो जेंट है वो बच्चों के साथ खेल रहा है, तो देखते हैं कि जो गार्डन है वो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, जिन्होंने आज से पहले कभी भी नहीं देखा। ऑल डे लॉन्ग दे प्लेड एंड द इवनिंग दे केम टू द जेंट टू बिड हिम गुड बाय। पूरा दिन में खेलते रहते हैं और शाम के टाइम वो जेंट गुड बाय करके चले जाते हैं। बट वेयर इज़ योर लिटिल कंपेनियन, ही सेड। वो बोलता है लेकिन वो तुम्हारा छोटा सा कंपेनियन कहाँ है। द बॉय आई पुट द ट्री। वो लड़का जिसको मैंने पेड़ पर द जेंट लव्ड हिम द बेस्ट बिकॉज ही हैड किस्ड हिम। जेंट को वो बच्चा काफ़ी प्यारा लगा, काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि उसने उसको किस किया था। वी डोंट नो आंसर द चिल्ड्रन। बच्चों ने जवाब दिया कि हमें नहीं पता। ही हैज़ गॉन अवे, शायद वो चला गया होगा। यू मस्ट टेल हिम टू बी श्योर एंड कम हियर टुमारो, सेड द जेंट। जेंट ने उन बच्चों से बोला कि तुम उस बच्चे को जाकर बोलना कि वो कल से दोबारा से। बट द चिल्ड्रन सेड दे डिड नॉट नो
where he lived and had never seen him before, and the giant felt very sad. लेकिन उन बच्चों ने जियंट से कहा कि हम नहीं जानते वो कहाँ पर रहता है, और वो बच्चे बोलते हैं उससे कि हमने आज से पहले उस बच्चे को यहाँ पर कभी भी नहीं देखा था। तो ऐसा सुन के जियंट को काफ़ी बुरा लगता है। Every afternoon when school was over, the children came and played with the giant. हर दोपहर को स्कूल से छुट्टी होने के बाद सभी बच्चे गार्डन में आते हैं और जियंट के साथ खेलते हैं। He was very kind to all the children. वो सभी बच्चों के लिए साथ काफ़ी अच्छा हो गया था। Yet he longed for his first little friend and often spoke of him. वो उसको फिर भी याद है अपने पहला फ्रेंड, और उसके बारे में वो बोलता है, How I would like to see him, he used to say. वो कहने की कोशिश करता है, बोलता है कि मैं उसको कैसे देखूंगा, कब देखूंगा। Years went by and the giant grew very old and feeble. समय बीतते गया, साल बीतते गए, तब the giant काफ़ी बूढ़ा हो गया था और काफ़ी फेबल हो गया था। He could not think about anymore, so he sat in a huge armchair and watched the children at the game, mad his garden. His many beautiful flowers he said, but the children are the most beautiful flowers of all. तभी वो गेम और नहीं खेल सकता था, वो काफ़ी बूढ़ा हो गया था। तब वो एक ह्यूज सी बड़ी सी आर्मचेयर पर बैठ जाता था और बच्चों को उनके गेम्स खेलते हुए देखता था। वो अपने गार्डन से काफ़ी एडमायर्ड होता था, वो बोलता था कितने सुंदर सुंदर फ्लावर्स हैं, और वो बोलता था लेकिन बच्चे ही सबसे सुंदर फ्लावर्स हैं। इन सभी फ्लावर्स में से वन विंटर मॉर्निंग ही लुक्ड आउट ऑफ हिज विंडो एज ही वाज ड्रेसिंग। और एक विंटर की सुबह वो देखता है विंडो के बाहर झाँक करके, जब वो ड्रेसिंग कर रहा होता है। ही डिड नॉट लेट द विंटर नाउ, फॉर ही नो दैट इट वाज नियरली द स्प्रिंग asleep एंड दैट फ्लावर्स वर रेस्टिंग। वो समझ जाता है कि विंटर जो है वो आने वाली है अब, और जो ये समर स्प्रिंग सीजन है ये जाने वाला है, थोड़ा ही कम बचा है और ये हमेशा सो जाएगा। उसके बाद जो फ्लावर्स हैं वो भी रेस्टिंग पे चले जाएंगे। Suddenly he rubbed his eyes in wonder and looked. It certainly was a marvelous sight. वो अचानक से अपनी आंखों को रब करता है और एक वंडरफुल तरीके से देखता है एक मार्वेलियस साइट को। इन दी पार्क द गार्डन वाज अ ट्री क्वाइट कवर्ड विद लवली वाइट ब्लॉसम्स। उस गार्डन के एक काफ़ी दूर वाले कोने पर वो देखता है कि जो ट्री है वो अब तक काफ़ी लवली वाइट ब्लॉसम से कवर्ड हुए हैं। इट्स branches were all golden and silver fruits hung down from them, and underneath it stood the little boy had loved. वो देखता है जो ब्रांचेस होते हैं वो पूरे गोल्डन और सिल्वर फ्रूट से टंगे हुए होते हैं, लदे हुए होते हैं, और उस पेड़ के नीचे छोटा सा लड़का खड़ा होता है जिसको वो प्यार करता था। डाउनस्टेयर्स ran the giant in great joy and out into the garden. जो वो नीचे उतर कर जाता है, जियंट भाग करके काफ़ी खुशी के साथ और गार्डन में जाता है। He hastened across the grass and came near to the child. वो उस ग्रास को हेस्टन करते हुए उस बच्चे के पास पहुंच जाता है। And then he came quite close. His face grew red with anger and he said, Who had to wound you? और जब वो उसके पास जाता है, उसके फेस को देखता है, उसका फेस पूरा लाल हो जाता है गुस्से से। वो बोलता है कि तुम्हें किसने जख्मी किया है। For on the palms of the little hands were the prints of two nails, and the prints of two nails were on the little feet. वो देखता है दो निशान छोटे छोटे नन्हे हाथों पर होते हैं, हथेली पर होते हैं, और दो निशान नेल्स के जो निशान होते हैं, नाखून के निशान होते हैं, वो छोटे छोटे पैरों पर भी होते हैं, फीट पर होते हैं। Who had dared to wound you? Cried the giant. giant चिल्लाकर बोला, इसकी हिम्मत हुई तुम्हें नुकसान पहुंचाने की? Tell me did I take my sword and slay him? वो बोलता है मुझे बताओ मैं अपने दिल तलवार और उसको देता हूँ। नहीं, आंसर द चाइल्ड, बट दीज आर द बाउंड्स ऑफ लव। जो चाइल्ड है वो मना करता है, आंसर करता है ये जो जख्म है ये प्यार के हैं। Who are you? said the giant, and that strange abbey fell on him and he knelt before the little child. उस जेंट जो है वो बोलता है कि तुम कौन हो, काफ़ी एक भय के साथ डर के फील करता है। वो छोटा सा बच्चा होता है, वो बताता है अपने नेल्ट के लिए मतलब घुटनों पे झुक कर के। एंड द चाइल्ड स्माइल्ड ऑन द जेंट एंड सेड टू हिम, यू लेट मी प्ले वंस इन योर गार्डन, टुडे यू शैल कम विद मी टू माई गार्डन विच इज़ पैराडाइज। वो छोटा सा बच्चा हंसकर बोलता है, मुस्कुराकर बोलता है जेंट से कि तुमने एक बार मुझे अपने गार्डन में आने दिया था खेलने के लिए, अब तुम मेरे साथ मेरे गार्डन में चलो, जो कि है पैराडाइज, इट मीन्स स्वर्ग। एंड व्हेन द चाइल्ड ran in the afternoon, they found the giant lying dead under the tree, all covered with blossoms. जब बच्चे दोपहर के टाइम पर आते हैं गार्डन में खेलने के लिए, तब वो देखते हैं कि जो जेंट है वो उस पेड़ के नीचे मरा हुआ पड़ा है, और वहाँ पे पूरा जो है ब्लॉसम्स के साथ कवर्ड, फूलों से कवर्ड। दिस इज वेयर इज कंप्लीट।